बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम बना रहे हैं आज ग्रीन कढ़ाई। 1 किलो हमने चिकन लिया है, 200 ग्राम दही, 1 चमचा नमक, 1 चमचा जीरा, 1 चमचा वाइट पेपर, 2 चमचे लहसुन अदरक का पेस्ट, 2 चमचे हमने टेट्रापैक क्रीम लिए। चले आए ये थोड़ा सा पुदीना, थोड़ा सा धनिया और 3 मिर्चें हमारी चॉप करी हुई, 4 मिर्चें हमारी साबुत। आज हम ग्रीन कढ़ाई बनाने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आधी प्याली हमने ऑयल लिया है, इसमें हमने डाल दिया। कम ऑयल हमारा गर्म हो गया, कड़क गया है। अब इसमें डालना है 1 चमची नमक, और इसमें डालेंगे हम चिकन। इसको करेंगे फ्राई, इसको वाइट होने का हम फ्राई करेंगे। इसको वाइट करके हम आपको फिर मिलते हैं, फिर इंशाल्लाह आगे भी मसाले सारे बताएंगे। देखिए ये हमारा चिकन वाइट हो गया अच्छी तरह। अब हम इसमें डालेंगे हम दही 200 ग्राम, डाल दिया हमने। 1 चमची वाइट पेपर, 1 चमची जीरा। हल्की आंच पे इसको भूनें, हल्की आंच पे इसको आप गोश्त को भूनें ताकि दही अच्छी तरह से इसका पानी खुशक हो जाए। दही हमेशा इसकी आंच पे भुना जाता है जब वाइट चीज डालने वाली। ये देखिए अब हम इसका पानी खुशक होने तक इसको हम चूल्हे पे छोड़ देते हैं कम से कम 10 मिनट। फिर भून के आपके पास आएंगे, फिर आपको बताएंगे। ये देखिए हमने लिया पुदीना थोड़ा सा, जितना पुदीना लिया उसका डबल हमने लिया धनिया और 4 ये मिर्च लिए। अब हम इसको ग्रीन करेंगे, थोड़ा सा इसमें डालेंगे पानी। हो गया है। अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे 2 चम्मच। थोड़ा सा इसमें उबाल आ गया ताकि लहसुन अदरक का मिक्स हो जाती है। अब डालेंगे इसमें ग्रीन चटनी।
सॉस, ग्रीन चटनी। ग्रीन सॉस। इसको थोड़ी देर पकाएंगे। ये डालेंगे हम इसमें 2 चमचे क्रीम, ज़्यादा क्रीम नहीं डालेगा, ये वाइट की तरफ चली जाएगी। मैं अब ये 2 हरी मिर्च चॉप की हुई और काली मिर्च आधी चम्मच, थोड़ा सा हम पकाएंगे, थोड़ा सा इसकी ग्रेवी गाढ़ी करेंगे, क्योंकि हमारे साथ तो कोई मसाले थोड़े हम इसको गाढ़ी करेंगे, फिर हम आपको डिश आउट करके दिखाएंगे। ये देखें हमारी ग्रीन कढ़ाई तैयार हो गई है, कलर देखें कितना प्यारा आया है। तो अब हम डिश आउट करेंगे। चूल्हा हमने बंद कर दिया है, ये हम इसको डिश आउट कर दें। इस पे हरा धनिया ज़रूर डालें, क्योंकि ये ग्रीन कढ़ाई है इसलिए। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए इस रेसिपी को, और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं।